तरमूज फोड़ने पर जो भी सामान निकलेगा उसे आप ले सकते हो। तो चलो खेल शुरू करें। सबसे पहले मायरा तुम वो इसने तो एक ही बार में रिंग तरमूज के अंदर डाल दिया। सच में ये काफी कमाल है। अब देखना ये होगा कि तरमूज के अंदर से आखिर क्या निकलता है। क्या बात है, इसने तो पूरे 1 केजी सोने से बनी हुई गोल्ड चेन जीत लिया, यानी रातों रात करोड़पति। अब दूसरा करोड़पति कौन बनना चाहता है वो जल्दी से अपना हाथ उठाए। ओके ब्लैक टी शर्ट तुम आ जाओ। क्या बात है, इसने अभी एक ही बार में रिंग तरमूज के अंदर डाल दिया। वैसे क्या सच में लड़कियां लड़कों से ज्यादा टैलेंटेड होती है? और अगर ऐसी बात है तो लड़कियां वीडियो पे लाइक करो और लड़के लोग चैनल को दबा के सब्सक्राइब करो। वैसे गेम में वापस आते हैं और देखते हैं ब्लैक टी शर्ट वाली लड़की के तरमूज से आखिर क्या निकलती है। क्या बात है, लगता है कोई खतरनाक सा डियर होगा। लेकिन ये क्या, इसमें तो लिखा है अगली बार चौको बार। अरे मोदी जी, ये तो सरासर चीटिंग है।